मैं धरती हूँ। जब मैं बंजर थी, मैं सूखी थी। मेरी छाती पर दरारें थी, जैसे किसी ने मेरी सांसें छीन ली हों। तेज धूप मुझे जलाती थी। वर्षा का जल मेरे आंचल में नहीं ठहर पाता था। ना कोई हरियाली, ना जीवन की चहल पहल। पक्षियों की चहचहाहट भी मुझसे दूर हो चुकी थी। मेरी कोख सूनी थी। मैं माँ होकर भी कुछ जन्म नहीं दे पा रही थी। हर कदम पर मुझे रौंदा जाता था, पर कोई मुझे संभालने नहीं आता था। मैं प्रतीक्षा में थी, किसी ऐसे स्पर्श की जो मुझे फिर से जीवित कर दे। फिर एक दिन मेरे आंचल में तालाब उकेरे गए। बारिश का पानी अब मुझसे दूर नहीं भागता, अब वह मुझ में ही समा जाता है। मेरी सूखी नसों में फिर से जल बहने लगा है। जल स्रोतों ने मुझे ठंडक दी, जैसे किसी ने तपते माथे पर हाथ रख दिया हो। अब मैं प्यास से नहीं तड़पती, मेरी सांसें गहरी हो रही हैं। जब हरे भरे चारे उगने लगे, जब पहली बार चरी, बरसिम और नेपियर की हरियाली ने मुझे ढका, तो मुझे लगा जैसे किसी ने मुझे हरे आंचल में सजा दिया हो। मेरे ऊपर अब जीवन लहलहाता है। हर अंकुर मेरे हृदय की धड़कन बन गया है। पक्षी लौट आए हैं। हवा में फिर से संगीत है। मैं बंजर नहीं हूँ, मैं फिर से उर्वर हूँ, सृजनशील हूँ, समृद्ध हूँ। जब गौवंश का गोबर मुझ पर छिड़का गया, तो वह मेरे लिए केवल खाद नहीं था, वह तो अमृत था। उससे मेरे भीतर सूक्ष्म जीव जागे। मेरी मिट्टी फिर से जीवित हुई। मुझे महसूस होता है कि जो मुझसे जन्म ले रहे हैं, वही फिर से मुझे जीवन दे रहे हैं। वही चारा फिर गौवंश के जीवन का आहार बना और उनकी कृपा से फिर गोबर और गौमूत्र बनकर मुझ तक लौट आया। और यूं ही चल पड़ा जीवन का एक पावन क्रम। चारा से गौवंश, गौवंश से खाद, खाद से फिर हरियाली। गौवंश, मनुष्य और प्रकृति मिलकर रचते हैं हरियाली, जीवन और प्रेम की अविरल गाथा। आज मैं गर्व महसूस करती हूँ, मैं कृतज्ञ हूँ, मैं संतुष्ट हूँ। अब मैं केवल भूमि नहीं, मैं एक जीवित, धड़कती हुई, पोषण देती हुई माँ हूँ। जहाँ कभी वीरानी थी, वहाँ अब हरियाली का उत्सव है। जहाँ दरारें थीं, वहाँ अब जीवन की लकीरें हैं। अब मैं बंजर नहीं, पुनर्जीवित हूँ। मैं मुस्कुरा रही हूँ।